भैया हमारे साकेतपुरी में एक ऐसा भी सेटअप है जहाँ पर अगर आप आते हैं तो सेटअप तो आपको काफी छोटा देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर काफी डिशेज आपको देखने को मिल जाएंगी और टेस्ट जो है वो आपको आइए ट्राई करके बताते हैं कैसा होने वाला है। ये बात करें अगर इनकी लोकेशन की तो इनकी लोकेशन होने वाली है साकेतपुरी में लाइफ लाइन के जस्ट बगल। अब बात करें इनकी टेस्ट की तो इनकी टेस्ट जो है वो उनको नॉर्मल ही लगा सबके तरीके।